सो आप सभी का फिर से स्वागत है। और अब हम नया मॉड्यूल स्टार्ट कर रहे हैं। कनेक्शन में जो हमारे पास दूसरा कनेक्शन था जो हमने बताया था आपको, वो है वेल्डेड कनेक्शन। तो आज हम जो डिस्कशन करेंगे वो करेंगे वेल्डेड कनेक्शन के ऊपर। वेल्डेड कनेक्शन क्या होता है, इसमें हमको क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, ये सब चीज़ें इसमें डिस्कस करी जाएगी। सबसे पहले जरा इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। डेफिनेशन क्या बोलती है? द प्रोसेस ऑफ ज्वाइनिंग two or more structural members permanently under the application of heat with or without the application of pressure is known as welding। यानी कि एक तरह का परमानेंट कनेक्शन बनाने के लिए या स्थापित करने के लिए हम वेल्डिंग की सहायता लेते हैं। वेल्डिंग की सहायता से हम कनेक्शन को बनाते हैं। यह एक परमानेंट कनेक्शन बनता है। अच्छा, इसके कुछ टाइप होते हैं। वेल्डिंग के कुछ टाइप होते हैं, जैसे कि जो बेसिक बता दी है आपको यहाँ पे: इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग, फॉर्ज वेल्डिंग, फ्यूजन वेल्डिंग। देखिए दोस्तों, ये चारों जो हैं, ये तो आप बस इतना ही जान लीजिए कि चार तरह के टाइप्स में रहते हैं: इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग, गैस वेल्डिंग, फॉर्ज वेल्डिंग और फ्यूजन वेल्डिंग। लेकिन जो हमें काम की चीज़ है वो हम पढ़ लेते हैं, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। वो जान लीजिए कि जो वेल्डिंग होता है उसको दो भागों में बांटा गया है ऑन द बेसिस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ वेल्ड। फॉर्मेशन ऑफ वेल्ड के बेसिस पे दो भागों में बांटा गया है। तो पहला तो है बट वेल्ड और दूसरा है फिलेट वेल्ड। अब जान लेते हैं एक बट वेल्ड क्या है। बट वेल्ड को ग्रूव वेल्ड भी कहा जाता है और इसके कुछ टाइप्स होते हैं। ज़रा वो जान लेते हैं क्या क्या वो टाइप्स हैं। सो हम लोग बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ बट वेल्ड की। तो बट वेल्ड के टाइप में सबसे पहले आता है स्क्वायर बट वेल्ड। ये कुछ इस तरह का दिखाई देता है, ठीक है। इसके बाद है सिंगल वी बट वेल्ड, देन डबल वी बट वेल्ड। अब ये देखिए, इसके बाद सिंगल यू बट वेल्ड, डबल यू बट वेल्ड, सिंगल बेवल बट वेल्ड एंड डबल बेवल बट वेल्ड। आप ये देखिए, अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा कठिन है इसको समझना और याद करना, तो ये जान लें कि ये देखो, ये पोर्शन एक वी शेप बना रहा है। इसका अगर मिरर इमेज में बनाता हूँ इस तरह से यहाँ पे, तो ये इस तरह दिखाई देगा। जो इसका जो मिरर इमेज बना के आ रहा है वो क्या है? डबल वी बट। यहाँ सिंगल वी बन रहा है, एक वी बन रहा है, यहाँ पे दो वी बन रहे हैं, एक इस तरह से और एक इस तरह से, ठीक। इसके बाद यहाँ पे एक सिंगल यू बन रहा है, जबकि यहाँ पे दो यू बन रहे हैं, एक ये वाला यू और एक ये वाला यू, ठीक है। इसी तरह से बेवल शेप किसको कहते हैं? ये जो चीज़ आप देख रहे हो, मैं आपको दिखाता हूँ ये शेड करके। जहाँ जहाँ पे रेड कर रहा हूँ, ये क्या है? बेवल शेप। यहाँ पे सिंगल है। अब इसकी मैं मिरर इमेज देखता हूँ इस तरह से, तो ये जितना ऊपर हमने स्केच कर रहे हैं जिस चीज़ को, इतना ही नीचे ये सेम फिगर में तैयार हो जाता है। इसे कहते हैं डबल बेवल बट वेल्ड, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा ये चीज़। नाउ सवाल तो आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर आपने अभी तक ये नहीं बताया कि बट वेल्ड होता क्या है। तो बेसिकली बट मतलब होता है पिछला हिस्सा। तो जब प्लेट के दो पिछले हिस्सों को आपस में जोड़ दिया जाता है बैक टू बैक, ठीक है, तो उसे एक तरह का बट वेल्ड कहा जाता है, ठीक। बट वेल्ड में सबसे काम की चीज़ें जो हमें ज़रूरत पड़ने वाली है आगे आने वाले न्यूमेरिकल्स में और लेक्चर में, वो है, जान लेते हैं। सबसे पहले पढ़ लीजिए इंपॉर्टेंट टर्म्स यूज्ड इन डिज़ाइन ऑफ बट वेल्ड। भाई सबसे पहली चीज़ क्या है? साइज ऑफ वेल्ड। साइज ऑफ वेल्ड जो होती है बराबर इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस के। साइज ऑफ वेल्ड जो है, साइज ऑफ बट वेल्ड बराबर होती है इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस के, ठीक। इसके बाद देखते हैं, यहाँ पे आपको एक चीज़ नहीं समझ में आ रही होगी। पहली चीज़ तो कि साइज ऑफ बट वेल्ड क्या है। जो ये वेल्ड बनेगा इसका साइज कितना होगा? वो बराबर होगा किसके? इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस के। इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस के बराबर होगा आपका वेल्ड का साइज, ठीक। इसके बाद सवाल उठता है कि इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस क्या है ये। तो इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस क्या है, इसको दो भागों में बांट दिया गया है। इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस के लिए पहला है फॉर फुल पेनिट्रेशन, यानी कि डबल वी, डबल यू या बेवल जॉइंट्स के लिए जो फल जो इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस निकाला जाएगा, ये बराबर होगा थिकनेस ऑफ थिनर मेंबर के। यानी कि अगर दो प्लेटें दे रखी, जो सबसे थिन होगा
उसको, मतलब जो सबसे थिन होगा उसकी थिकनेस हम लेंगे एज इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस। नाउ दूसरी चीज़ क्या है इसमें, थ्रोट थिकनेस के अंदर, ये इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस के अंदर दूसरी चीज़ है फॉर पार्शियल पेनिट्रेशन, यानी कि जो सिंगल वी, सिंगल यू या सिंगल बेवल जॉइंट थे, उसके लिए अगर हम बात करते हैं इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस की, तो वो होती है 5/8, 5/8 थिकनेस ऑफ थिनर मेंबर कनेक्टेड। तो जो भी मेंबर कनेक्टेड है उसमें जो सबसे थिन होगा उसकी थिकनेस मल्टीप्लाइड बाय 5/8 इज इक्वल्स टू दी शुड बी नोन एज इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस। नाउ द क्वेश्चन अराइजेज, नाउ यहाँ पे आपका सवाल दिमाग में आ रहा है कि सर अभी तक हमें समझ में नहीं आया कि इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस है क्या चीज़। तो आइए आपको समझाते हैं इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस क्या होता है। तो समझते हैं थ्रोट थिकनेस होता क्या है। मान लो एक ये प्लेट है, इसको मैंने नाम दिया ए, और ये है प्लेट बी, इसको लिख देते हैं यहाँ पे बी। अब इन दोनों को आपस में ज्वाइन करना है, तो मैं इस पर वेल्डिंग करूँगा। तो क्या करूँगा, थोड़ा थोड़ा, मान लीजिए ये इतनी दूरी पे है अभी, और ये बीच के स्पेस में मैंने मेटल गिराना चालू करा, ठीक है। अब इस पोर्शन को मैं जूम करके देखता हूँ। अगर मान लो ये वाला जो मैंने वेल्डिंग करी है, ये मैं सिंगल वी वेल्डिंग कर रहा था, यानी कि इस तरह की वेल्डिंग हो रखी होगी यहाँ पे, ठीक है। अब इसका जो पॉइंट है, ये सेंटर ओरिजिनेट जहाँ पे हो रहा है से लेके ऊपर ये डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये कहलाता है क्या, इसे कहते हैं इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस। तो इसी को कैलकुलेट करने के लिए अभी मैं आपको जो चीज़ें बता रहा था, और साइज़ क्या है इसका वेल्ड का, दिस इज योर साइज, इसको डिनोट करते हैं एस से, और ये क्या है आपकी इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस, इसको डिनोट करते हैं टी से। आई होप आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। तो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम। इसके बाद क्या है इंपॉर्टेंट टर्म जो इस्तेमाल होगी आगे, परमिसिबल स्ट्रेसेस इन वेल्ड। परमिसिबल स्ट्रेस मतलब कि कितनी वो स्ट्रेस बेयर कर सकता है पर्टिकुलर मटेरियल की बात जो कर रहे हैं। तो ये कुछ यहाँ पे हमको वैल्यूज़ दी हुई हैं, देखते हैं ध्यान से ज़रा। पहली है एक्सियल टेंसाइल स्ट्रेस ऑन थ्रोट सेक्शन ऑफ बट वेल्ड। तो एक्सियल टेंसाइल स्ट्रेस कितनी होनी चाहिए, मतलब कि इसकी कितनी एक्साइल टेंसाइल स्ट्रेस ही झेल सकता है, ये है 150 न्यूटन प्रति mm²। देन है इसके बाद एक्सियल कंप्रेसिव स्ट्रेस ऑन द थ्रोट सेक्शन ऑफ बट वेल्ड, ये भी सेम है 150 न्यूटन पर mm²। देन इसके बाद है मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस, ये है 165 न्यूटन पर mm²। एंड इसके बाद है मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस, ये है 108 न्यूटन पर mm²। तो ये परमिसिबल वैल्यूज़ है, हमको ज़रूरत पड़ेगी आगे आने वाले न्यूमेरिकल्स में। इसके बाद जो हमारा पहला एजेंडा रहता है, पहला जो हमारा मोटिव रहता है, वह इज़ टू कैलकुलेट द स्ट्रेंथ ऑफ बट वेल्ड, कितना स्ट्रेंथ वो बियर कर पाएगा बट वेल्ड। तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, परमिसिबल स्ट्रेस इन वेल्ड इंटू लेंथ इंटू थिकनेस। ये थिकनेस क्या है, इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस है, और एल क्या है, लेंथ ऑफ द वेल्ड है, ठीक। इसके बाद जैसे ही बट वेल्ड ख़त्म होता है, इसके बाद सेकंड कैटेगरी आती है वेल्ड की, जो कि है फिलेट वेल्ड। फिलेट वेल्ड को हम लैप वेल्ड भी कहते हैं। एक तरह से कह सकते हो कि एक मेंबर ये है और इसको इस तरह से हमें जोड़ना है, इस तरह से, तो एक वेल्डिंग करी जाएगी। ये जो वेल्डिंग हम कर रहे हैं इस तरह की लैप वेल्डिंग, इसे कहते हैं फिलेट वेल्ड, ठीक है। परपेंडिकुलर मटेरियल जोड़ने के लिए ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है इसको। अब इसके 3 टाइप होते हैं। पहला है साइड फिलेट वेल्ड। साइड फिलेट वेल्ड बेसिकली क्या है, ये अगर 2 प्लेटें जुड़ रही हैं, तो जो इसके इस प्लेट का जो साइड है, अगर ये आपस में मिला रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, तो इसे कहेंगे साइड फिलेट वेल्ड। एंड फिलेट वेल्ड का आपको मैं डायग्राम बताता हूँ। एंड फिलेट वेल्ड क्या है, अगर ये फोर्सेज लग रही है, इधर 2 प्लेटें हैं, प्लेट ए प्लेट बी, इनको करंट करना है, इनको करंट करना है, तो इसका जो ऊपर वाली प्लेट है इसका एंड, और ये वाली प्लेट है इसका यहाँ वाला एंड, इनको आपस में जब कनेक्ट कर रहे हैं, आप ये देखो, एक यहाँ कनेक्ट किया है और एक यहाँ कनेक्ट किया है, वेल्डिंग करी है, नीचे से वेल्डिंग यहाँ पे और ऊपर से यहाँ वेल्डिंग करी है।
अगर इसको डायग्राम देखोगे तो कैसे दिखाई देगा, ये इस तरह से। ये यहाँ से इधर से, यहाँ से इस तरह से। तो ये जो इस तरह से जो वेल्डिंग कर जाती है इसे कहते हैं एंड फिलेट वेल्ड। ठीक है, अब तीसरे डायग्राम में बताया जा रहा है डायगोनल फिलेट वेल्ड के बारे में। तो डायगोनल फिलेट वेल्ड कौन से है? इस तरह से एक प्लेट है, ऊपर वो जो प्लेट है ये प्लेट टू नीचे वाली, इन दोनों को कनेक्ट कैसे कर रहे हैं? ये यहाँ से ये वाली पोर्शन जो देख रहे हो इंक्लाइंड वेल्डिंग हो रही है, इसे कहते हैं डायगोनल वेल्ड, डायगोनल फिलेट वेल्ड भी कहा जाता है। लेकिन आप ये देखते हो यहाँ पे भी जगह वेल्डिंग करी इन्होंने, इस वेल्डिंग को कहते हैं क्या? इसे कहते हैं साइड वेल्ड, और ये वाला क्या है? एंड वेल्ड। ठीक है, इस डायग्राम में आप तीनों देख सकते हो। तो इसमें कुछ टेक्निकल टर्म्स हम इस्तेमाल करते हैं, आइए उसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। तो सबसे पहली चीज़ टेक्निकल टर्म्स जो इसमें इस्तेमाल होंगे, सबसे पहली वही चीज़ है साइज़ ऑफ फिलेट वेल्ड। साइज़ ऑफ फिलेट वेल्ड अकॉर्डिंग टू IS 816/1969 टेबल 3.2 के तहत ली जाती है। इसका मैं आपको एक दृश्य दिखा देता हूँ, क्या टेबल पे ये बेस्ड है, मिनिमम वैल्यूज़। तो ये मिनिमम वैल्यूज़ हैं, आप देख सकते हो। थिकनेस ऑफ थिकर मेंबर जो है, थिकनेस ऑफ थिकर मेंबर के कंपैरेटिव मिनिमम साइज़ कितना होना चाहिए, ये यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया। मान लीजिए आपके पास 2 प्लेटें हैं और प्लेट में साइज़ जो है थिकर मेंबर का कितना है, 10 mm से 20 mm के बीच में है, तो उसके लिए मिनिमम साइज़ आएगा 5 mm। इसी तरह से 10 mm या 10 mm से नीचे के लिए 3 mm साइज़ आएगा मिनिमम। और इसी तरह से टेबल बताया रहा आपको पूरा कि कितने रेंज के लिए कितना कितना आना चाहिए। ठीक है, आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ रही हो। देन आप मिनिमम वैल्यू निकालना जान चुके हैं, टेबल मैंने आपको दिखा दिया है। इसके बाद अब बात करते हैं मैक्सिमम के लिए। तो फॉर मैक्सिमम साइज़ ऑफ फिलेट वेल्ड, कितना मैक्सिमम साइज़ हो सकता है एक फिलेट वेल्ड का, देखते हैं। तो फॉर स्क्वायर एजेस यानी कि जो प्लेट्स और फ्लैट्स हैं, इनके लिए इट शुड नॉट बी ग्रेटर देन थिकनेस ऑफ एज -1.5, यानी कि उसका साइज़ मैक्सिमम होगा कितना? थिकनेस ऑफ जो एज है, एज की थिकनेस -1.5, ये उसका मैक्सिमम साइज़ होगा, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और फॉर राउंडेड टो या फिर राउंडेड टो ऑफ रोल्ड स्टील सेक्शंस, जैसे कि एग्जांपल्स के क्या है, एंगल सेक्शन, चैनल सेक्शन, आई सेक्शन, इसके लिए क्या है, साइज़ है 3/4 यानी 3/4 ऑफ थिकनेस ऑफ राउंडेड टो से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये 2 क्लॉज हैं फॉर मैक्सिमम साइज़, ये हमें फॉलो करने होते हैं। इसके बाद सेकंड जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है थ्रोट थिकनेस। जैसा कि हमने इससे पिछले टॉपिक यानी कि अभी जो बड़ा रिसेंटली बट वेल्ड, फिलेट वेल्ड में भी वही सेम चीज़, वही सेम कॉन्सेप्ट रहेगा थ्रोट थिकनेस का, जिसका फॉर्मूला बस डिफरेंट रहेगा, क्योंकि एक फिलेट वेल्ड डिफरेंट टाइप ऑफ वेल्ड है, वो बट वेल्ड था, ये लैप वेल्ड है, या फिर वो ग्रूव वेल्ड था और ये फिलेट वेल्ड है। तो थ्रोट थिकनेस के लिए इसमें फॉर्मूला रहता है K × साइज़ ऑफ वेल्ड, जिसमें जो K है, K की वैल्यू मैक्सिमम केसेस में 0.7 दी जाती है, और वो वेरी करती है किस पे? वो वेरी करती है आपके एंगल बिटवीन फ्यूजन फेसिस पे। अगर वो प्रोवाइडेड है तो उसके बेसिस पे वैल्यू चेंज करती है। उसके लिए आप फॉलो कर सकते हैं IS कोड का टेबल नंबर 3.3, जो आपको बताएगा कि कितने एंगल ऑफ फ्यूजन फेस पे कितना आपको वैल्यू ऑफ K लेनी है। नाउ एस, हम साइज़ ऑफ वेल्ड को ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो जो फॉर्मूला हो जाएगा T = 0.7 × S। ना उसके बाद आता है आपका टर्म क्या, इफेक्टिव लेंथ ऑफ फिलेट वेल्ड या इफेक्टिव लेंथ ऑफ फिलेट, कि जो फिलेट वेल्ड है तो इस वेल्ड की वेल्डिंग लेंथ कितनी होनी चाहिए इफेक्टिवली, जो पूरे एरिया को प्रॉपरली कवर कर ले जहाँ जहाँ पे हमको वेल्ड करना है। तो वो होता है ओवरऑल लेंथ -2 × वेल्ड साइज। तो वेल्ड साइज जितना भी हम ले रहे हैं मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे और उसे ओवरऑल लेंथ से माइनस कर देंगे, तो वो हमारा होगा इफेक्टिव लेंथ ऑफ फिलेट। देन एंड रिटर्न एक टर्म आएगी जो कि बताई जाती है एज पर द IS कोड, इट शुड नॉट बी लेस देन 2 × S, यानी कि साइज ऑफ फिलेट वेल्ड के ट्वाइस से कम नहीं होनी चाहिए एंड रिटर्न। उसके बाद आता है ओवरलैप। ओवरलैप का भी कॉन्सेप्ट ये है कि ओवरलैप जो है इट शुड नॉट बी लेस देन 5 टाइम्स ऑफ द T, एंड यहाँ पे T क्या है, T इज़ द थ्रोट थिकनेस।
देन लास्ट जो और मेजर कॉन्सेप्ट जो आता है वो है स्ट्रेंथ ऑफ द फिलेट वेल्ड जॉइंट। नाउ स्ट्रेंथ ऑफ द फिलेट वेल्ड जॉइंट का कॉन्सेप्ट सेम है। इसमें एक परमिसिबल वैल्यू होगी जिसको यहाँ पे डिनोट किया जा रहा है टाउ वी एफ से, जो कि जब नहीं दी रहती तो हम लेके कितनी चलते हैं 108 MPa या फिर 108 न्यूटन पर mm²। टाउ वी एफ इंटू एल इंटू टी, जिसमें एल लेंथ ऑफ वेल्ड, ठीक, और टी इज़ द इफेक्टिव थ्रोट थिकनेस एंड टाउ वी एफ इज़ द परमिसिबल वैल्यू। तो बाय दिस फार्मूला हम स्ट्रेंथ ऑफ द फिलेट वेल्ड जॉइंट निकाल सकते हैं। ठीक है, आई होप आपको फॉर्मूलेज और जो कॉन्सेप्ट आपको इसमें बताए हैं आपको लग ही रहा होगा ये कितने आसान हैं। आप इन पे 2 से 3 न्यूमेरिकल बना के देखिए। अगर आपको डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसके लिए डाउट सीरीज़ भी निकालेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग अप टू